हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैकेनिकल टेक हिंदी। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि चैनल पे 9 लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि इसी तरह से आप चैनल को आगे भी सपोर्ट करते रहोगे, इसे प्यार देते रहोगे और हमारी जो मैकेनिकल टेक हिंदी की जो फैमिली है वो ग्रो करती रहेगी, मेंबर्स जुड़ते रहेंगे और उम्मीद है कि बहुत जल्दी 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो वैसे लोग जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मैं उन सबसे गुजारिश करना चाहूंगा, चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल को सपोर्ट जरूर करें ताकि हम लोग जल्दी से 1 मिलियन तक पहुंच जाए। सो थैंक यू सो मच। और मैं आपसे ये भी रिक्वेस्ट करने वाला हूं कि इस चैनल को लेकर आपको जो भी बेस्ट चीज लगता है, जो बेस्ट बात लगता है, वो इस वीडियो में कमेंट करके मुझे और बाकी के व्यूअर्स के साथ जरूर से शेयर करें। चलिए हम लोग आज के टॉपिक की अब बात करते हैं। तो फ्रेंड देखो, बहुत बार क्या होता है कि जब आप लंबे समय तक अपने बाइक को चलाने के बाद इंजन को ऑफ करते हो तो जो एग्जॉस्ट सिस्टम है, जो साइलेंसर है, वहां से आपको टिक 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 इस तरह का आवाज सुनाई देता है। अब फ्रेंड्स, मैक्सिमम लोगों को ये नहीं पता होता कि ये आवाज किस वजह से आ रहा है, कहां से एग्जैक्टली आ रहा है। बहुत से लोगों को लगता है कि जो पुराने बाइक होते हैं या जो कम सीसी के बाइक होते हैं वहां पे ये आवाज आता है, जबकि ये बिल्कुल गलत बात है। जो नए बाइक है, जो हमारे ज्यादा सीसी के बाइक्स होते हैं, जो BS6 बाइक्स होते हैं, वहां पे भी इस तरह का आवाज सुनाई देता है। तो आगे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि ये जो आवाज टिक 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 का आता है, ये किस वजह से आता है, क्या ये प्रॉब्लम है या फिर एक नॉर्मल बात है, ये आपको आगे इस वीडियो में जानने को मिलेगा। और कितनी देर तक आवाज आना सही है, कितने कम देर तक आवाज आना वो गलत होता है, ये सब मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। साथ ही आप ये भी कमेंट करके जरूर बताना कि आपके पास कौन सी बाइक या स्कूटर है, क्योंकि ये आवाज जो वो स्कूटर स्कूटी से भी आता है। तो आप कमेंट करें कि आपके पास कौन सी बाइक या स्कूटर है और क्या उससे ये आवाज आता है कि नहीं आता है। आगे इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अब फिर देखो, मैं आपको नॉन टेक्निकल बताता हूं, ठीक है, ज्यादा टेक्निकल नहीं जाते हुए आसान तरीके से आसान लफ्जों में समझाता हूं। इंजन के कंबशन चैंबर के अंदर में पावर को प्रोड्यूस करने के लिए जब पेट्रोल जलता है, उस पेट्रोल के जलने से एग्जॉस्ट गैसेस जो है, वो धुआं है, वो प्रोड्यूस होता है। अब ये जो एग्जॉस्ट गैसेस है, इनका टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, 400 से लेकर 600 डिग्री सेल्सियस तक इनका टेम्परेचर होता है। और ये एग्जॉस्ट गैसेस एग्जॉस्ट स्ट्रोक के टाइम पे क्या होता है कि जो हमारा साइलेंसर का पाइप है, जो एग्जॉस्ट का पाइप है, वहां से होके बाहर निकलती है। अब अगर इंजन के अंदर सब कुछ सही होता है तो वहां पे कोई ब्लैक स्मोक या व्हाइट स्मोक, काला धुआं, सफेद धुआं तो नहीं निकलता है। लेकिन मैं आप हो सकता है आप बोल सकते हो कि मेरे जो बाइक या स्कूटर है उसके साइलेंसर में तो कोई धुआं नहीं दिखाई देता है। वो अगर रेगुलर कंबशन होगा, नॉर्मल कंबशन होगा, तो धुआं तो नहीं दिखाई देगा, लेकिन जो एग्जॉस्ट गैसेस है वो हमेशा हर एक स्ट्रोक में जो साइलेंसर है वहां से निकलता है, वहां से पास होता है। अब चूंकि इसका टेम्परेचर इतना ज्यादा होता है, इसके वजह से जो एग्जॉस्ट पाइप है, जो साइलेंसर है, वो बहुत ज्यादा गर्म हो जाता है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि अलग अलग बाइक या स्कूटर में आप देख लो तो अलग अलग साइज के, शेप के, अलग अलग राउंड के जो साइलेंसर के पाइप वगैरह है वो यूज किए जाते हैं। इनका मटेरियल भी अलग होता है। साथ ही अभी के टाइम पे जो BS6 बाइक स्कूटर होते हैं वहां पे कैटालिटिक कन्वर्टर को भी दिया जाता है और उसका भी मटेरियल अलग होता है। तो ये अलग अलग मटेरियल के बने हुए होते हैं। हमारा जो कंप्लीट एग्जॉस्ट सिस्टम होता है, यहां पे आपको ये भी बताना चाहूंगा कि ये जो मटेरियल होते हैं इनका अलग अलग कूलिंग और हीटिंग रेट होता है। अलग अलग एग्जॉस्ट पाइप का जो अलग अलग पोर्शन होता है वो कुछ बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, कुछ बहुत देर से गर्म होता है। उसी तरह से कुछ बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है और कुछ देर से ठंडा होता है। ऐसे में जब आप लंबे समय तक अपने बाइक या स्कूटर को चलाते हो और लगातार वहां से जो धुआं वो पास होते रहता है, एग्जॉस्ट गैसेस पास होते रहती है, तो उसके वजह से ये जो पाइप्स वगैरह बहुत ज्यादा गर्म हो जाते हैं। आप सबको बताता है कि थोड़ा सा टच कर दो तो जो हमारा हाथ वगैरह वो जल जाता है, इतना ज्यादा वो हीटेड होता है, इतना ज्यादा गर्म हो जाता है। अब जो मेटल्स है उनकी टेंडेंसी ये होती है कि जब ये बहुत ज्यादा हीटेड हो जाते हैं तो इनका जो आकार है वो चेंज होता है, ये एक्सपैंड करते हैं, इनका जो साइज होता है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। हालांकि ये मैक्रो लेवल पे होता है तो हमें जो आंख है वहां से दिखाई नहीं देता कि साइज चेंज हुआ, लेकिन ये चेंज होता है, ठीक है। अब जब आप इंजन को ऑफ कर देते हो उसके बाद आप देखते हो टिक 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 आवाज आता है। बेसिकली ये टिक टिक आवाज इसलिए आता है क्योंकि जब हमारा जो मेटल है वो ठंडा होने लगते हैं इंजन को बंद करने की वजह से, तो इनका कॉन्ट्रैक्शन होता है। ये जो मेटालिक पार्ट्स वगैरह, जो साइलेंसर के पाइप वगैरह, ये जो कंप्लीट साइलेंसर है, इनका क्या होता है कि साइज जो है वो नॉर्मल शेप में आने लगता है। इसके वजह से क्या होता है, क्योंकि ये जो पार्ट्स होते हैं या तो वेल्डेड होते हैं या एक दूसरे के साथ बोल्टेड होते हैं, तो इन सब कारणों से क्या होता है कि जैसे इन मेटालिक पार्ट्स का कॉन्ट्रैक्शन होता है, आपने इंजन को बंद किया, इंजन ठंडा होने लगता है, तो इस कॉन्ट्रैक्शन की वजह से ही आपको टिक टिक
टिक टिक इस तरह का आवाज काफी लंबे समय तक सुनाई देता है और इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, चाहे टिक टिक की आवाज कम देर तक आए चाहे ज्यादा देर तक आए, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगा, बहुत से लोगों को लगता है कि जो टिक टिक का आवाज आ रहा है इससे यानी इंजन या साइलेंसर में कोई प्रॉब्लम है। ये बिल्कुल गलत बात है, ये मिथ है, ठीक है, ऐसा कोई बात नहीं है, ये किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये बहुत ही नॉर्मल बात है। और खास करके जो हाई सीसी के हमारे जो बाइक्स वगैरह होते हैं वहां पे भी आपको देखने को मिलेगा इस तरह का टिक टिक की आवाज। जो नए BS6 बाइक स्कूटर है वहां पे भी देखने को मिलेगा, पुराने में भी तो हमें सुनने को मिलता ही था। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये बहुत ही नॉर्मल बात है, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। जस्ट ये जो मेटल का जो हमारा एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन होता है हीट के वजह से, एग्जॉस्ट गैसेस की वजह से, ये उसका ही रिजल्ट होता है, इसमें और कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में आपको इसके बारे में अच्छी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। गुड बाय।